जय माता रानी की दोस्तों। आपके अपने चैनल किरण ब्लॉग्स एंड ज्ञान की बातें यूट्यूब चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। माता रानी की कृपा आशीर्वाद आप और आपके पूरे परिवार पर सदा सर्वदा बनी रहे। आज की वीडियो में आप सभी भक्तों को मैं बताने वाली हूँ कि पूजा के समय लौंग से चटकने की आवाज़ आती है तो इसका क्या मतलब होता है। माँ काली कौन से संकेत दिखाने लगती है। जिन लोगों की पूजा माता काली स्वीकार करती है और जिनकी पूजा डायरेक्ट माँ काली तक पहुँच रही होती है, उन्हीं लोगों को यह संकेत दिखने लगते हैं। मैं आपको इस वीडियो में जो संकेत बताऊंगी, एक एक करके सारे संकेत बताऊंगी, बस ध्यान से सुनिएगा और बारीकी से समझिएगा। हर कोई व्यक्ति जानना चाहता है माँ काली हमारी पूजा स्वीकार भी कर रही है या नहीं करती है, यह हम कैसे पता करेंगे। तो आज मैं आपको संकेत बताऊंगी, जो संकेत उसी व्यक्ति को दिखते हैं जिसकी पूजा डायरेक्ट माँ काली तक पहुंच रही होती है, जिसकी पूजा माता काली स्वीकार कर रही होती है। तो पहले आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा काली माता के भक्तों तक शेयर कर दीजिए, क्योंकि इस वीडियो में जो संकेत बताए जाएंगे यह संकेत हमें माता काली ही दिखाती हैं। और यह संकेत हमें जब दिखते हैं जब हमारी पूजा माँ काली स्वीकार कर रही होती है और हमारी पूजा पाठ डायरेक्ट माँ काली तक पहुँच रही होती है। तो ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करो सभी भक्तों तक। बताने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूँगी, अगर मेरे चैनल किरण ब्लॉग्स एंड ज्ञान की बातें यूट्यूब चैनल पर नए आए हैं कोई भी भक्त, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब टू लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कर लीजिए और जो बेल आइकन घंटी है उसको ऑल पर सेट कर लीजिए, प्रेस कर लीजिए। इससे क्या होगा ना, भक्ति से जुड़ी कोई भी न्यू वीडियो जब भी मैं अपलोड करूँगी उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप सभी भक्तों के पास पहुँचे। तो देखिए, हर कोई जानना चाहता है कि मैं जो भी पूजा पाठ कर रहा हूँ, कर रही हूँ, या कोई भी हो, मैं मंत्र का जाप कर रहा हूँ, तो क्या मेरी पूजा पाठ माँ काली स्वीकार करती है या नहीं करती है। मुझे इस चीज़ के बारे में पता नहीं चल पा रहा है। मैं कई संकेत भी देखता हूँ, अनुभव भी देखता हूँ, लेकिन फिर भी मैं यह जानना चाहता हूँ कि माँ काली मेरी पूजा स्वीकार कर रही है या नहीं कर रही है। मेरी पूजा माँ काली तक पहुँच भी रही है या नहीं पहुँच रही है। क्योंकि ऐसा होता है, देखिए, जैसे हम अपने घर में ही माँ काली की पूजा कर रहे हैं, ठीक है, और हमारे घर के जो कुल देवी देवता हैं और कोई और पूजते हैं, कोई और पूछते हैं, तो इसमें क्या होता है कि जो हम माँ काली की पूजा कर रहे हैं वह पूजा कभी कभी हमारे घर के देवी देवता भी ले लेते हैं। जो हम भोग प्रसाद चढ़ा रहे हैं वह हमारे घर के कुल देवी देवता ले लेते हैं। तो उससे क्या होता है कि हमारी जो पूजा पाठ है वह डायरेक्ट माता तक नहीं पहुँच पाती है, फिर हमें अपनी सेवा का फल भी नहीं प्राप्त होता है। तो कई लोग कहते हैं कि मुझे पूजा पाठ करते करते सालों, 1.5 साल 2 साल हो गया, लेकिन अभी तक मुझे ऐसा नहीं लगता कि कहीं ना कहीं मेरी पूजा स्वीकार हो रही है या स्वीकार नहीं हो रही है। मुझे ऐसा लगता है जैसे मेरी पूजा माँ काली तक पहुँच ही नहीं रही है। तभी तो माँ मेरी सुन नहीं रही है, तभी तो माँ मेरे कोई काम नहीं कर रही है। तो इसलिए जब पूजा स्वीकार होगी तो आपको कुछ संकेत दिखेंगे जो मैं बताती हूँ, ध्यान से सुनिए। जैसे आप अपने घर में माँ काली को लौंग का भोग लगाते हो, लौंग बतासे का, ठीक है, तो लौंग का भोग तो हर कोई अपने घर में माँ काली को चढ़ाता ही चढ़ाता है, चाहे वह कोई भी सात्विक रूप में माँ को पूजे चाहे तामसिक रूप में माँ को पूजे। लौंग का भोग तो माताओं को लगता ही लगता है, देवताओं को भी लगता है। अगर किसी व्यक्ति के पास चढ़ाने के लिए, किसी भक्त के पास चढ़ाने के लिए कुछ भी नहीं है तो वह 2 लौंग से ही देवी देवता को खुश कर सकता है, प्रसन्न कर सकता है। लौंग का भोग बहुत प्रिय होता है माता को। अब वैसे ही समझ लो, आप माता को लौंग का भोग लगा रहे हो, ठीक है, आपको यह देखना है कि जब भी आप माँ को लौंग का भोग लगा रहे हो और लौंग में से चट सी आवाज़ आए या फिर लौंग चटक के आपके पास आकर गिरे। कब गिरेगा? जब आप
अग्नि में लौंग को डालिएगा भोग में, ठीक है। अग्यारी में लौंग को डालिएगा, तो जैसे ही डालिएगा तो लौंग चटक के आपके पास आकर गिरे, यह होता है माता का संकेत। जो व्यक्ति माँ को लौंग का भोग लगाते हैं और उनको इसी प्रकार से संकेत दिखाई भी देता है, तो इसका मतलब होता है कि हम माता काली को लौंग का भोग लगा रहे हैं और माँ काली हमारी पूजा को स्वीकार कर रही है। जो हमने माँ को भोग लगाया है, इस भोग को भी माता ने स्वीकार किया है। इससे पता चलता है कि माता हमारी पूजा को स्वीकार कर रही है। तो अगर यह भी जानना चाहते हैं कि मेरी पूजा माँ स्वीकार कर रही है या नहीं कर रही है, तो माँ को लौंग का भोग लगाओ अग्यारी पर और देखो, अगर लौंग चटकती है, चटपट सी आवाज़ आया करे लौंग में, तो समझ लो आपकी पूजा माँ काली तक पहुँच रही है और माता स्वीकार भी कर रही है। अगर चटपट सी आवाज़ नहीं आ रही है तो समझ लो आपकी पूजा माता तक नहीं जा रही है या कहीं और ही जा रही है, या तो आपके घर के देवी देवता खा रहे हैं या फिर कोई और भूत प्रेत खा रहा है, ठीक है, स्वीकार कर रहा है। दूसरा संकेत, माता काली जब हमारी पूजा स्वीकार करती है तो कभी भी हम माँ काली की पूजा कर रहे हो या फिर माँ काली को भोग चढ़ा रहे हो, तो उसी दौरान हमारा जो हाथ है ना, जब हम चढ़ाते हैं पूजा करते हैं तो एकदम से हाथ हमारा कपकपाने लगता है तेज तेज से। ऐसा आपको खुद अंदरूनी महसूस होगा। जब भी आप पूजा करोगे या फिर माँ को भोग प्रसाद चढ़ाओगे, तो अगर यह संकेत आपको अंदरूनी दिखाई दे रहा है तो यह माता काली का संकेत होता है। जिस भक्त की पूजा माँ काली स्वीकार कर रही होती है, जिसकी पूजा डायरेक्ट माता तक पहुँच रही होती है, उसी भक्त को इस प्रकार का संकेत दिखने लगता है। जब आपको यह संकेत दिखने लगे तो समझ लो माता आपकी पूजा स्वीकार कर रही है। जो भी पूजा पाठ आप जाप मंत्र जाप काली माता काली का कर रहे हो, वह डायरेक्ट माता काली तक पहुंच रहा है। तीसरा संकेत, माता काली जब हमारी पूजा स्वीकार करती है और जब भी हम माँ काली को सूखे गोले का भोग लगाएंगे, सूखे गोले का भोग हम माँ को जब भी चढ़ाएंगे तो एकदम से सूखे गोले में आवाज़ आएगी चटपट से, और वह ना सूखा जो गोला होता है पूरा टूट के 2 टुकड़े हो जाएंगे। जब भी अग्यारी में सूखा गोला चढ़ाएंगे तो चटपट आवाज़ आएगी, 2 टुकड़े में हो जाएंगे। उसके आप इस प्रकार से माता को सूखे गोले का भोग लगाओ। अगर आपको पता करना है कि माता काली आपका पूजा स्वीकार कर रही है या नहीं कर रही है, तो अग्यारी पर ही आपको ये सब भोग लगाना है, ठीक है। तो आप ऐसा करके देखो, सूखे गोले का भोग लगाओ और यह देखो कि माँ आपकी पूजा स्वीकार कर रही है या नहीं कर रही है। अगर आप पहले से ही चढ़ाते हो और आपको यह संकेत दिख रहा है तो समझ लो आपकी पूजा तो डायरेक्ट माता काली तक पहुँच रही है और स्वीकार भी हो रही है। अगर आपने सूखे गोले का भोग अभी तक नहीं चढ़ाया है तो आप माता को सूखे गोले का भोग चढ़ाओ और फिर देखो, अगर उसके 2 टुकड़े हो जाते हैं अलग और पट सी उसमें से आवाज़ भी आनी चाहिए, आवाज़ आए तो समझो भक्तों आपका भोग भी स्वीकार हो रहा है, आपकी पूजा भी माँ तक पहुँच रही है। इसलिए आपको यह संकेत माता ही दिखाती है। चौथा संकेत, जब माता काली हमारी पूजा स्वीकार करती है और हम काली माता को जब भी नींबू का भोग लगाएंगे, चाहे शनिवार को लगाएं, चाहे प्रतिदिन लगाएं, चाहे मंगलवार को लगाएं, तो जब भी हम माँ को लौंग का उसका भोग लगाएंगे नींबू का, तो नींबू में क्या होगा, जब भी चढ़ाओगे ना काट के नींबू को, तो आपका नींबू बहुत ज़ोर से चटपट करने लगेगा। नींबू में से भी आवाज़ आएगी एकदम तेज़ी से, चरपर सी आवाज़ उसमें आने लगेगी ऑटोमेटिक अग्यारी में चढ़ाते ही। अगर आप यह संकेत अपनी पूजा में देख रहे हो, जब आप माँ को नींबू का भोग चढ़ा रहे हो, तो सीधा सीधा मतलब है आपकी पूजा स्वीकार हो रही है। माता काली आपकी पूजा मंजूर करती है। जो भोग प्रसाद आप चढ़ा रहे हो वह भी माता तक ही पहुँच रहा है, तो आपको बिल्कुल घबराना नहीं है। माँ आपकी पूजा स्वीकार कर रही है, इसलिए माता आपको यह संकेत दिखाती है। 5वां संकेत, जो भक्त माँ काली की पूजा करता है और
पूजा में मंत्र का जाप करता है, अगर जाप के दौरान या पूजा के दौरान अचानक से आपके सर की नस में थोड़ा थोड़ा मीठा मीठा दर्द होने लगे, लुप लुप सी होने लगती है, तो ऐसा आपके साथ क्यों हो रहा है? जो हमारी पूजा डायरेक्ट हमारी देवी तक पहुंचती है, माँ काली स्वीकार करती है, तो साथ के साथ हमें यह संकेत मिलता है। और मैं जानती हूँ कि इनमें से कुछ कुछ संकेत कुछ लोगों को मिलते भी हैं, ज़रूर मिलते होंगे। जिनको यह संकेत होते हैं वह नीचे हमें कमेंट करके ज़रूर बताएंगे। और आपको यह भी मैंने बता दिया कि जब माँ काली हमारी पूजा स्वीकार करती है, माँ तक हमारी पूजा पहुँचती है, तो हमें इसी प्रकार के संकेत बार बार देखने को मिलेंगे जब भी हम पूजा पाठ करेंगे। छठवां संकेत, माता काली जब हमारी पूजा को स्वीकार करती है तो हमेशा ध्यान करना, चाहे जाप करो, चाहे पूजा करो, चाहे माता का ध्यान करो, चाहे माँ को भोग प्रसाद चढ़ाओ, उस दौरान आपके तीसरे नेत्र पर सबसे ज़्यादा खिंचाव पड़ेगा। यह जो आपका तीसरा नेत्र है न, यहाँ पर आपको ऐसा लगेगा जैसे कोई पकड़ के बाहर की ओर खींच रहा हो, आपके तीसरे नेत्र पर खिंचाव पड़ने लगेगा। तो यह तीसरा नेत्र पर खिंचाव तब पड़ता है जब डायरेक्ट हमारी पूजा पाठ हमारे देवी देवता तक पहुंचती है, हमारे देवी देवता हमारी पूजा पाठ को स्वीकार कर रहे होते हैं, तब हमारे तीसरे नेत्र पर ऑटोमेटिक डायरेक्ट खिंचाव पड़ने लगता है। तो अगर आपके अंदर यह संकेत आपको दिखाई देते हैं तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और भक्तों, मैंने आपको सारे संकेत बता दिए। उम्मीद करती हूँ वीडियो आपको समझ में आ गई होगी, आपको अच्छी भी लगी होगी। तो वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर करना ना भूलें, ठीक है? तो मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय माँ काली, हर हर महादेव। माता काली आपकी सारी मनोकामनाएं पूरी करे।